अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना और कमेंट में लिखना माशाअल्लाह। बड़ी प्यारी वीडियो है। ये देखो, ये भाई जैसे ही इन घोड़ों के पास जाकर कुरान पाक की आयत सूरह फातिहा सुनाता है तो ये घोड़े अपना मुंह किबला की ओर कर लेता है। माशाअल्लाह देखो। السلام عليكم أخي. You alright? إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.